छोड़िए, छोड़िए पूरा। वाह, टोटल बैक केयर में आपका नेक हो गया, दोनों स्टेबुला हो गया, अपर बैक हो गया, लोअर बैक हो गया, ग्लूट्स हो गया, थाइज है, काफ है, इस सब का केयर बहुत ज़रूरी है। पीछे से पूरा वो सपोर्ट करता है शरीर को खड़ा करने में, चलाने में। बाकी हम लोग का जो ये थेरेपी सब है वो उस चीज़ के लिए अच्छा है। लूज इट, गुड, छोड़, ऐसे छोड़, इधर साइड, that's it. Okay.